अरे दादाजी हमेशा काम ही करते रहते हैं, चलो जल्दी से चिट्ठी को पहुंचा देते हैं। अरे ये क्या आ गया मेरे पास? अरे तो चिंटू का चिट्ठी है। रुक जा चिंटू बेटा, मैं भी आता हूँ। चलो जल्दी से सरफ को गिरा देते हैं। अरे बूढ़ी देख, सरफ खत्म हो गया, मैं जाता हूँ बाजार से सरफ लेकर आता हूँ। अरे कल ही तो 1 किलो का सरफ लेकर आया था। अरे लगता है ये तो उल्लू बना के चला गया। रुक जा बुड्ढे, मैं भी आता हूँ। अरे मोटी बुड्ढे को देखा क्या? अरे हाँ दादी, चलो चलो मैं बताता हूँ किधर है। अरे लगता है मोटी लेकर आ रही है, चलो प्लान सक्सेसफुल होगा। वीडियो को आगे देखने से पहले हे भोलेनाथ, जो भी हमारी वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करे, उसको शाम तक एक गुड न्यूज मिल जाए। अरे मोटी, यहाँ पर तो कोई नहीं है, जल्दी गिराओ। अरे मोटी, तूने मुझे फंसा दिया, मैं यहाँ से निकलूंगी, पहले तुझे ही मारूंगी।